الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه متفق عليه معزز علماء کرام محترم سامعین و ناظرین بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی بہنوں ہم سب کے لیے اور بالخصوص عازمین حج کے لیے بڑی ہی سعادت کی بات ہے کہ اس مسجد جامع الحدیث مومن پورا کی اس مسجد میں ہم اکٹھا ہو کر کے حج جیسے اہم رکن کی ادائیگی سنت کے مطابق ہو اس کی تعلیمات کو سننے اور سنانے کے لیے اکٹھا ہیں اللہ تبارک تعالی ہم سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے اور یہاں کے جو اراکین ہیں جو منتظمین ہیں جنہوں نے آپ کے لیے مجلس منعقد کی ہے اللہ تبارک تعالی ان اراکین و ذمہ داروں کو اللہ تبارک تعالی جزائے خیر دے اور ان کی اس خدمات کو قبول فرماتے ہوئے ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ محترم دینی بھائیو، حج یہ اسلام کے پانچ رکنوں میں سے ایک رکن ہے جس کی ادائیگی ہر اس انسان پر جو مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، آزاد ہو، حج کرنے کی بدنی اور مالی طاقت رکھتا ہو اس کے اوپر زندگی میں یہ حج ایک بار فرض ہے۔ یہ وہ حج ہے، حج کی فضیلت کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیحین کی وہ حدیث جس میں فرمایا من حج للہ فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، کہ جس انسان نے اللہ کے لیے حج کیا ہو، حج کرنے کا مقصد خوشنودی الہی ہو اور حج کرتے ہوئے کوئی بےہودگی یا کوئی فحش بات یا کوئی فسق و فجور نہ کیا ہو تو گناہوں سے ایسے ہی پاک و صاف ہو کر کے لوٹتا ہے جیسے اس کی ماں نے ابھی اس کو جنا ہو۔ یہ وہ حج ہے کہ جب ایک انسان حج کرتا ہے تو سنن ترمذی کی وہ حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب المناسک میں ذکر کیا ہے کہ یہ حج اور عمرہ یہ انسان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے اور انسان سے فقر و فاقہ اور تنگ دستی دور ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد، کہ حج اور عمرہ کرتے رہو، اس کا بینیفٹ، اس کا ثمرہ، اس کا فائدہ آپ کو کیا حاصل ہوگا، یہ حج اور عمرہ انسان سے جہاں فقر و فاقہ دور کرتا ہے، اس کے مال میں برکت ہوتی ہے، وہیں پر یہ حج اور عمرہ انسان کے گناہوں کو ایسے ہی مٹا دیتا ہے جیسے لوہار کی بھٹی میں جب لوہا ڈالا جاتا ہے تو لوہار کی بھٹی اس زنگ کو ختم کر دیتی ہے اور خالص لوہا باہر آ جاتا ہے، ایسے انسان کے گناہوں کا یہ حج اور عمرہ کفارہ ہو جاتا ہے۔ یہ حج کی فضیلت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث جس میں آپ نے فرمایا الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ،
कि हज का बदला हज मबरूर, वो हज जो अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाए, वो हज जिसकी अदायगी करते हुए इंसान फिस्क व फजूर और मासियत से अपने आप को बचाया हो, वो हज जो खुशनूद इलाही के लिए किया जाए, तो वो हज का बदला अल्लाह के यहाँ क्या है? जन्नत है। हत्ता कि वो इंसान जो हज करने के लिए जाता है उसकी शान बड़ी निराली होती है। मुसनद अहमद की वो रवायत जिसके रवायत करने वाले सहल इब्ने साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा मिन मुस्लिमिन युलब्बी इल्ला लब्बा मन अन यमीनिही व अन शिमालिही मिन शजरिन औ हजरिन औ मजरिन हत्ता तनक़ति अल-अर्ज़ु हाहुना व हाहुना, कि जब एक मुसलमान तलबिया पढ़ता है मीकात से हज उमरे की नीयत करने के बाद, जब जुबान से तलबिया के कलमात बुलंद करता है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमदा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, जब ये तलबिया के कलमात वो पढ़ता है तो उसके तलबिया पुकारने के साथ साथ उसके जो दाएं मखलूकात होते हैं, उसके जो बाएं होते हैं, हत्ता कि ये जमादात, ये दरख्त, ये पत्थर जिस गांव, जिस बस्ती से गुजरता है, हत्ता कि ज़मीन के मशरिक़ व मगरिब से ये तमाम मखलूकात उसके तलबिया पढ़ने के साथ साथ वो भी तलबिया पढ़ते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमदा व निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये कायनात की सारी मखलूकात उसके साथ होती हैं। आप देखिए कि दुनिया के अंदर सियासी माहौल होता है, अगर एक सियासी किसी मोहल्ले का, किसी सिटी का, किसी कस्बे का एक सियासी लीडर होता है और उसके फॉलोअर 10-5 हज़ार होते हैं, तो वक्त वक्त पे वो ये धमकी देता रहता, ऐसा नहीं होगा तो हम लोगों को लेकर रोड पे निकल आएंगे, इसलिए कि हमारे साथ हमारी आवाज़ में आने वाले 10 हज़ार पब्लिक हैं। आपके लिए कितनी शर्फ की बात है, आप कितने खुश नसीबों में से हैं कि आप हज बैतुल्लाह के लिए जा रहे हैं और आपके आवाज़ मिलाने के साथ, तलबिया पढ़ने के साथ, ये इंसान ही नहीं, ये नबादात, ये जमादात, ये पत्थर, ये दरख्त, ये हजर, कायनात की सारी मखलूकात आपके तलबिया के पढ़ने के साथ तलबिया पढ़ रही हैं, आपकी आवाज़ में आवाज़ लगा रही हैं। ये कितने बड़े शर्फ की बात है। ये हाजी जो हज करने के लिए जाता है, सुनन इब्ने माजा की सही हदीस के हाजी ये उमरा करने वाला ये अल्लाह का मेहमान होता है, कितने बड़े शर्फ की बात है। तो हमारे वो भाई जो सफ़र हज पे रवाना होने वाले हैं, ये अल्लाह के मेहमान हैं, उन्हें ये शर्फ हासिल है। अल्लाह तबारक ताला सेहत व आफियत के साथ सफ़र हज पर उन्हें रवाना फरमाए और किताब व सुन्नत की रोशनी में हज अदा करने की तौफीक फरमाए। ये वक्त की और मौजू की मुनासिबत से मैंने चंद बातें तमहीद के तौर पर अर्ज की। अब चूँकि एक इंसान जो सफ़र हज के लिए रवाना होता है, आम तौर से हिंदू पाक से या दीगर ममालिक से जो लोग जाते हैं वो हज तमत्तो करते हैं, वो लोग हज तमत्तो करते हैं, और हज तमत्तो में एक इंसान यहाँ से जब जाता है मक्का पहुँच करके उमरा कर लेता है, और उमरा करने के बाद अहराम खोल देता है, फिर 8 तारीख को अपने होटल से वो हज की नीयत के लिए वो अहराम बांधता है। तो हम आपके सामने हज तमत्तो बयान करेंगे और उसका तरीका और उसकी तफसील। हज 3 तरह का है, हज के 3 अनवा और अकसाम हैं। एक हज जिसे हज इफ़राद कहते हैं कि हाजी मीकात से सिर्फ और सिर्फ हज की नीयत करता है, अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन कहता है, मक्का पहुंच करके तवाफ़ कुदूम कर लेता है, और अगर साथ में सही कर लिया तो तवाफ़ इफ़ादा के साथ उसको सही नहीं करना है, वो अपने अहराम की मेरा बाकी रहता है, 10 तारीख को उसका अहराम खुलता है। दूसरी हज की किस्म है हज करान। हज करान में हाजी मीकात से हज और उमरा दोनों की एक साथ नियत करता है, कहता है अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उमरा, मक्का पहुंचता है, मक्का पहुँच कर तवाफ़ कर लेता है, तवाफ़ कुदूम सही कर लेता है, अहराम को नहीं खोलता है, अहराम की हालत में रहता है, 10 तारीख को यौम नहर को जमरे अकबा को कंकरी मारने के बाद, कुर्बानी करने के बाद सर के बाल छिला करके वो अहराम खोल देता है।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किरान ही किया था, लेकिन आपने ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि अगर अपने साथ मैं हज ना लाया होता, कुर्बानी का जानवर ना लाया होता, तो मैं अहराम खोल देता, यानी मैं भी दीगर सहाबे इकराम की तरह से उमरा करके अहराम खोल देता। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तमत्तो की ख्वाहिश जाहिर की थी, इसलिए अहले इल्म ने इस बात की वजाहत की है कि हज तमत्तो अफजल और बेहतर है। हज तमत्तो किस तरह से इंसान करता है कि मीकात पे पहुंचता है इंसान और वहाँ सिर्फ उमरे की नीयत करता है, अल्लाहुम्मा लब्बैक उमरा या लब्बैक उमरा, और जब मक्का पहुंचता है, मक्का पहुंच करके तवाफ़ और सही करके सर के बाल को हलक या तकसीर करवा देता है, अहराम खोल देता है, फिर 8 तारीख को वो अपने होटल से हज का अहराम बांधता है। तो यह है हज तमत्तो। अब हज तमत्तो करने के लिए इंसान उमरा करता है, इंसान उमरा करता है, और उमरा करने से पहले इंसान को अपने घर ही से, जो इंसान हज के लिए जा रहा है, चाहे मर्द हों या ख्वातीन हों, उन्हें चाहिए कि अहराम के लिए गुस्ल करने से पहले अपने नाखून को काट लें, जिस्म के गैर ज़रूरी बाल को साफ कर लें, मर्द हों या ख्वातीन सब के सब, और उसके बाद में गुस्ल कर लें। गुस्ल करने के बाद में मर्द हजरात जो हैं, ये गुस्ल करने के बाद अपने जिस्म पे खुशबू अतर वगैरह लगा सकते हैं, किस पर? जिस्म पर, अहराम की चादर पे नहीं। लेकिन ख्वातीन गुस्ल करने के बाद वो अपने जिस्म पे खुशबू वगैरह का इस्तेमाल नहीं करेंगी। अहराम कहाँ है? अहराम लाइए। औरतों के लिए, ख्वातीन के लिए अहराम का कोई ख़ास लिबास नहीं है। अहराम के लिए उनके लिए सलवार कमीज या जो भी कपड़ा वो ज़ेबतन करती हैं, वही गुस्ल करके वही अहराम की नीयत से वो पहन लेगी। उनके लिए कोई ख़ास लिबास अहराम का नहीं है। बस इतनी ज़रूर बात मालूम होनी चाहिए उन्हें कि जो सलवार कमीज या जो भी कपड़ा ज़ेबतन फरमाएँ वो जाजिब नज़र ना हो, एट्रैक्टिव ना हो, और ज़्यादा चमक दमक ना हो कि लोगों की नज़रों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाला हो, नॉर्मल कपड़ा। तो ये है ख्वातीन का कि उनके लिए अहराम के लिए कोई ख़ास लिबास नहीं है। मर्द हजरात जो हैं, मर्द हजरात के लिए दो सफ़ेद चादरें हैं जिन्हें उनको अहराम की तौर पर पहनना है। पहली चादर जो ये देख रहे हैं, इसे तहबंद की शक्ल में इंसान पहन लेगा। पहनने का तरीका जिस भी तरीके से मुमकिन हो आप पहन लें, लेकिन इस तरीके से कर करके अगर आप इस तरीके से इसको लपेटेंगे तो चलने में आपको आसानी होगी, चलने में आपको आसानी होगी, या जिस भी तरीके से मुमकिन हो, बस सतर पोसी हो, आप जैसे भी मुमकिन हो पहन लें, और इसके ऊपर आप इस बेल्ट बांध लें, क्योंकि बसा औकात जो लोग तंदुरुस्त होते हैं या ऐसे भी चलने में या भीड़ में, बसा औकात ये अहराम ढीला होने की वजह से गिर जाता है और इंसान की सतरपोशी नहीं होती है, तो इसके लिए वो इसके ऊपर बेल्ट बांध ले। ये दूसरी चादर है जिससे इंसान अपने जिस्म के ऊपरी हिस्से को ढक लेगा, ऊपरी हिस्से को ढक लेगा। ये हो गया अहराम। और मीकात जब पहुंचेगा तो टोपी उतार देगा जो उम्रे की नियत कर लेगा। ये हो गया अहराम के पहनने का तरीका, ये मर्द हजरात के लिए। अब जब अहराम आप पहन लिए तो आप अहराम अपने घर से पहन लें, एयरपोर्ट पे पहन लें, जिस कदर मुमकिन है, लेकिन चूँकि फ़्लाइट में अहराम का पहनना मुमकिन नहीं है, बड़ी ही अफरा तफरी हो जाती है। जब अहराम पहन लिए, अहराम के पहनने के बाद अभी अहराम की पाबंदियां आपके ऊपर लागू नहीं हो रही हैं। अहराम की हालत में पाबंदियां जो होंगी, जिन्हें ममनुआते अहराम कहा जाता है, ये कब लागू होगा? जब आप फ्लाइट में सवार हो जाएंगे। आपकी फ़्लाइट, चूंकि हम यहां से अगर सीधे जद्दा जा रहे हैं तो हमारा मीकात यलमलम होगा,
फ्लाइट के जो स्टाफ हैं, एयर होस्टेस हैं या पायलट है, जब वो अनाउंसमेंट करेगा कि हुज्जाज इकराम आपकी फ्लाइट थोड़े ही देर में मीकात से गुजरने वाली है, फिर जब मीकात पहुंच जाएंगे तो ऐलान करेगा कि आपकी फ़्लाइट मीकात से अब दो मिनट में गुजर रही है, आप लोग उमरा की नियत कर लीजिए। तो उस वक्त जब आप वहाँ कहेंगे अल्लाहुम्मा लब्बैक उमरा, उमरे की नियत करते हुए जब आप ये नियत करेंगे, तो अब वहाँ से नियत करने के बाद एहराम की पाबंदियाँ शुरू होंगी, और उन पाबंदियों की रियायत आपको उस वक्त तक करनी है जब तक कि उमरा से आप फारिग ना हो जाएं, आपका एहराम खुल ना जाए। वो पाबंदियाँ क्या हैं? पहली पाबंदी ये मर्द व ख़वातीन सबके लिए है कि उमरा की नियत करने के बाद मीकात से अब अपने जिस्म के किसी बाल को, नाखून वगैरह को नहीं काट सकते हैं। मर्द व ख़वातीन सब के सब उमरा की नियत मीकात से करने के बाद किसी किस्म का परफ्यूम खुशबू इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। मर्द हजरात अपने सर को किसी चीज़ से ढक नहीं सकते हैं, न टोपी से, न पगड़ी से, न चादर से ढक नहीं सकते हैं। इसी तरीके से मर्द हजरात मीकात से उमरा की नियत करने के बाद किसी किस्म का सिला हुआ कपड़ा नहीं पहन सकते हैं, अंडरवियर, बनियाइन, ये कोई चीज़ नहीं पहन सकते हैं, सिर्फ सफ़ेद दो चादरें रहेंगी। हाँ, यह है कि बेल्ट बांध सकते हैं, घड़ी पहन सकते हैं। इसी तरीके से उमरा की नियत मीकात से करने के बाद मियाँ बीवी अपने ताल्लुकात एहराम की हालत में कायम नहीं कर सकते हैं, हम बिस्तर नहीं हो सकते हैं। मीकात से उमरा की नियत करने के बाद हालत एहराम में ना तो खुद अपना निकाह कर सकता है, ना दूसरे का निकाह करवा सकता है, ना अपने लिए निकाह का पैगाम दे सकता है, ना दूसरे की तरफ से निकाह का पैगाम दे सकता है। इसी तरीके से मीकात से उमरे की नियत करने के बाद जब तक वो हालत एहराम में है, खुश्की के जानवर का शिकार नहीं कर सकता है। तो ये चंद पाबंदियां हैं, और औरतों के लिए ख़ास पाबंदी ये है कि एहराम की हालत में जब उन्होंने उमरा की नियत कर ली, तो अब यह है कि उमरा की नियत करने के बाद मीकात से जब तक कि एहराम खुल ना जाए, वो दस्ताना नहीं पहन सकती हैं और ना ही नकाब। नकाब यानी वो साख जो आँख वगैरह की बनी हुई होती है। वरना यह है कि ख़वातीन अजनबी मर्दों से अपने चेहरे पर दुपट्टा वगैरह डाल करके पर्दा करती रहेंगी, लेकिन वो नकाब और इसी तरीके से दस्ताना हालत एहराम में नहीं पहन सकती हैं। तो ये चंद महदूरात हैं जिन्हें ममनुआत एहराम के नाम से जाना जाता है, जिसकी रियायत हर उमरा और हज करने वाले को करनी है। अब इस तरीके से जब आप मीकात पे पहुंच गए, आपने उमरा की नियत कर ली, चूंकि आप हज तमत्तो कर रहे हैं, तो उमरा के कुछ अरकान हैं और कुछ वाजिबात हैं। रुकन और वाजिब में फ़र्क ये है कि रुकन अगर आपका छूट जाता है, आपका उमरा दुरुस्त नहीं होगा, दम वगैरह देने से उसकी तलाफी नहीं होती है। वाजिबात में से कोई वाजिब छूट जाए तो उसके छूटने पर इंसान दम दे देगा। दम यह है कि मक्का में एक बकरी ज़बह करे और उसका गोश्त वहाँ के फ़करा मसाकीन में तकसीम करे, इसे दम कहा जाता है। तो उमरा के अरकान जो हैं, उमरा के तीन अरकान हैं। पहली चीज़ ये है कि मीकात से अद्दुखूल फिन नुस्क अलहराम, वह हुआ अद्दुखूल फिन नुस्क, एहराम की नियत करना। एहराम क्या है कि मीकात से उमरा की नियत करना। और उमरे का दूसरा रुकन ये है कि खाने काबा पहुंच करके तवाफ़ कुदूम करना। और तीसरा रुकन है सफ़ा मरवा की सही करना। ये उमरा के तीन अरकान हैं। कोई भी एक रुकन छूट जाएगा, उसके छूटने पर आपका उमरा दुरुस्त नहीं होगा। उमरा और उमरा के जो वाजिबात हैं, वो दो वाजिबात हैं। एक ये है कि मीकात से आप गुजर रहे हैं तो आप एहराम की हालत में गुजरें, ये दो सफ़ेद चादरें आप पहने हुए हों। और दूसरा वाजिब ये है कि जब आप सफ़ा मरवा की सही कर लें, तो सफ़ा मरवा की सही करने के बाद मर्द हजरात अपने सर के बाल का हलक करवा लें, सर के बाल मुड़ा लें, अफजल और बेहतर है। और जायज़ अगर कोई सर के बाल हलक नहीं करवाता है, तो जायज़ ये है
कि अपने सर के बाल को कसर करवा ले, यानी कैंची पूरे सर के बालों पे चलनी चाहिए, तो ये कसर हो गया। ख्वातीन हैं जो चोटी बनाई रहती हैं, चोटी के लास्ट उंगली के एक पोर के बराबर यानी एक इंच वो बाल काट लेंगी, उनका कसर हो जाएगा। तो उम्रा के ये दो वाजिबात हैं, अगर इनमें से कोई वाजिब छूट जाए तो उसके छूटने पर वो दम दे देगा और उसका उम्रा दुरुस्त होगा। इसलिए कि बसा औकात ये चीज़ देखने में आती है कि इंसान उम्रा के लिए जा रहा है, पैंट शर्ट और थ्री पीस में मौजूद है, और जब जद्दा एयरपोर्ट पर पहुंचा तो एहराम पहनना है। भाई क्यों, यहाँ से भी तो पहन सकते हैं। जी जनाब, यहाँ से पहन सकते हो, लेकिन जाओ मक्का में पहुँचना, वहाँ दम देना, इसलिए कि वाजिब आपने छोड़ दिया है। जो एहराम जद्दा एयरपोर्ट पे पहनने हैं, ये एहराम बम्बई एयरपोर्ट पे पहुँचना पहनना चाहिए और मीकात से एहराम की हालत में गुजरना चाहिए। तो ये चीज़ें हैं वाजिबात। उसके बाद कुछ सुनन और मुस्तहबात हैं, जैसे ये है कि तलबिया पुकारना, तवाफ़ करते हैं रुकने मानी हजरत उसवत की बीच में रब्बना अथना पढ़ना, सफ़ा मरवा पहाड़ी पर वो दुआएं तीन तीन बार पढ़ना, और यह कि तवाफ़ की दो रकात नफल पढ़ना, तवाफ़ करते हुए इस्तबा करना, दाहिना कंधा सातों चक्कर में खुला रहे, तीन चक्करों में शुरू में रमल करना वगैरह वगैरह, ये सब सुनन और मुस्तहबात हैं। इनके छूटने पर अगर कहीं कोई दुआ छूट गई तो उस पर ना कोई दम है ना कोई और चीज़ है, आपका उम्रा दुरुस्त है। ने मीकात से एहराम पहन ली, उम्रे की नियत कर ली, अपने होटल में आप पहुँचेंगे, कुछ आराम फरमाने के बाद आप वहाँ से बावजू होकर के अब आप हरम के लिए जाएंगे। हरम जाते हुए आप मीकात से तलबिया पढ़ते रहेंगे और जब मस्जिद हराम में दाखिल होंगे तो दाखिल होते ही जैसे आम मस्जिदों में आप दाखिल होते हैं दाहिना पैर रखते हैं, ऐसे हरम मक्की में भी दाखिल होते हुए आप दाहिना कदम रखेंगे। और आम मस्जिदों में दाखिल होने की जो दुआ आप अल्लाह मुफ्ताह ली अगुआ बारहमतिक पढ़ते हैं वो दुआ पढ़ेंगे। जब मस्जिद हराम में आप दाखिल हो गए, अगर किसी फ़र्द नमाज का वक्त नहीं है तो आपको वहाँ पर तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़नी है। इसलिए कि आम मस्जिदों में आप दाखिल होते हैं तो आप तहियतुल मस्जिद पढ़ करके बैठते हैं, लेकिन हरम में आप दाखिल हो रहे हैं, एहराम की हालत में हैं, आपको तवाफ़े कुदूम करना है तो आपको तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़नी है। किसी फ़र्द नमाज का वक्त है, जमात में शामिल हो जाइए, फ़र्द नमाज पढ़ लीजिए। अगर फ़र्ज नमाज का वक्त नहीं है तो आप हरम में दाखिल होने के बाद तहतुल मस्जिद नहीं पढ़ना है, आपको सीधे मताह में जाना है। ये खाने काबा आप देख रहे हैं, साइड में जो हिस्सा है सहन का उसे मताह कहा जाता है, तवाफ करने की जगह। जब आप वहाँ पहुँचेंगे, मर्द हजरात अगर हैं तो जो आप चादर और तहबंद एहराम की नियत से पहने हुए थे, अब आप पहुँचेंगे, ये कोना जो दिख रहा है ये हजरे अस्वद का है, ये हजरे अस्वद है। आप यहाँ खड़े होंगे, भीड़ भाड़ है, हजरे अस्वद आपके बाएं साइड में होगा, दाहिने साइड में आप देखेंगे दीवार पे ग्रीन ट्यूबलाइट लगी हुई होती है। भीड़ में ये है कि कभी भीड़ की वजह से हजरे अस्वद नहीं नज़र आता है कि हजरे अस्वद किधर है। इसकी एक अलामत ये भी है कि भीड़ की वजह से हजरे अस्वद नज़र ना आए तो आप देखें कि उस कोने पर एक सिक्योरिटी वाला, एक पुलिस वाला ये रस्सी पकड़ करके वहाँ खड़ा हुआ होता है। तो देखें जिस कोने पे वो पुलिस वाला खड़ा हुआ है सिक्योरिटी गार्ड, वो समझ लीजिए कि हजरे अस्वद, वही कोना हजरे अस्वद का है। और राइट साइड में आपको ग्रीन ट्यूब लाइट लगी हुई है, ये भी अलामत यह है कि हम हजरे अस्वद के बराबर में पहुँच चुके हैं। जब यहाँ पहुँच गए तो दाहिना कंधा मर्द हजरात को खोल लेना है। इसको क्या कहते हैं, इसको इक्तिबा कहते हैं। दाहिना कंधा आपने खोल लिया और ये तवाफ शुरू करेंगे और सातों चक्कर, तवाफ खत्म होने तक सातों चक्कर में ये दाहिना कंधा मर्द हजरात का खुला रहेगा, ये इक्तिबा है। बीच में अगर किसी फर्द नमाज का वक्त हो गया तो नमाज पढ़ने के लिए आप दाहिने कंधे को ढक लेंगे, नमाज के पढ़ने के बाद दाहिना कंधा खोल लेंगे। तवाफ आपका हजर असवद से शुरू होगा और चूंकि दाहिना कंधा सातों चक्कर में खुला रहेगा और शुरू के तीन चक्करों में
रमल करेंगे। रमल ये सुन्नत है, रमल ये है कि कंधे को हिलाते हुए और छोटे छोटे कदम रख के जरा तेज चलने को रमल कहा जाता है, जिसको गुलकी चाल भी लोग कहते हैं। रमल ये शुरू के तीन चक्रों में हो तो तवाफ की इब्तिदा आपकी हजरे अस्वद से होगी। भीड़ भाड़ का वक्त आमतौर से रहता ही है, हजरे अस्वद का चूमना मुमकिन नहीं होता है। अगर आसानी सहूलत के साथ हजरे अस्वद को चूमने का मौका मिल जाए तो आप चूम लीजिए, अल्लाह के रसूल ने उसको बोसा दिया है। दूसरी शक्ल अल्लाह के रसूल की यह है कि आपने हजरे अस्वद को चूमा नहीं, अपने हाथ को लगाया उस पर या अपनी छड़ी को, और छड़ी को या अपने हाथ को चूम लिया। अगर आप नहीं पहुंच सकते, आपका हाथ ही पहुंच गया तो हाथ को चूम लीजिए, लेकिन छड़ी लेके मत जाइएगा कि अल्लाह के रसूल ने छड़ी को चूमा था, वरना छड़ी से लोगों के ये आंख बाहर आ जाएगी, ठीक है, ऐसा मत कीजिएगा। तीसरी शक्ल क्या बची है कि दूर से इशारा करना। भीड़ भाड़ ज्यादा है, आप पहुंचे तवाफ शुरू करने से पहले, आपका हजरे अस्वद खाने काबा बाएं साइड में है, आप इस तरह से हुइए और मर्द और ख्वातीन सब हाथ से इशारा करें, हाथ उठाएं बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर एक बार, और उसके बाद तवाफ शुरू करें। तवाफ जब शुरू करेंगे तो तवाफ शुरू करते ही ये रुकने इराकी है जो इराक के साइड में है, ये रुकने शामी है जो शाम की तरफ ये कोना पड़ता है, और ये तीसरा कोना ये रुकने यमानी है जो यमन की तरफ। तवाफ आपका हजरे अस्वद से शुरू हो रहा है और ये हिस्सा ये हतीम का है, ये हिस्सा ये हतीम का है, ये हतीम के बाहर से आपको तवाफ करना है। अब आपने हजरे अस्वद से तवाफ शुरू की है और आप रुकने यमानी तक पहुंचेंगे, इस बीच में आप जो भी दुआएं पढ़ना चाहें, जो याद हो अपने लिए, अहले वयाल के लिए खैर की दुआएं, जिक्र अस्कार, तिलावत कुरान, जो भी करना चाहें कर सकते हैं, इसके लिए कोई खास दुआ नहीं है। रुकने यमानी जब पहुंचेंगे तो रुकने यमानी का इस्तेलाम, रुकने यमानी को आप हाथ से छू लें लेकिन हाथ को चूम नहीं सकते हैं। अगर ये आसानी से आप रुकने यमानी को छू सकें तो छू लें, और अगर भीड़ भाड़ है तो छूने की भी हाजत नहीं है, और ना ही उसके सामने हो करके इशारा भी करना है, उसके सामने से आप गुजर जाइए। रुकने यमानी ये कोना है और ये हजरे अस्वद है। रुकने यमानी और हजरे अस्वद के बीच में रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना व क़िना अज़ाबन नार पढ़ना है। हजरे अस्वद से तवाफ शुरू हुआ और हजरे अस्वद पर आप पहुंचे, एक चक्कर पूरा हो गया। इस तरीके से सातवां चक्कर आपका हजरे अस्वद पे पूरा होता है। सातवां चक्कर पूरा होने के बाद में ये जो आप देख रहे हैं हजरे, ये बाबे मुल्तज़म है और इसी के सामने ये थोड़ी मकाम इब्राहिम, वत्तखिज़ु मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। जब आप तवाफ खत्म हो गया, तवाफ के खत्म होने के बाद दाहिना
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده یہ دعا تین بار صفا پہاڑی پہ پڑھیں صفا پہاڑی پر یہ دعا پڑھنے کے بعد میں آپ صفا سے سمجھئے کہ یہ صفا ہے اور صفا سے آپ جائیں گے آگے مروہ پہاڑی ہے صفا سے مروہ جاتے ہوئے بیچ میں آپ کو دو گرین لائٹیں ہوں گی جو ایسے چھت پہ جیسے یہ فین لٹکا ہوا ہے ایسے وہ لائٹیں گرین لائٹیں وہ لٹکی ہوئی ہیں اس کے نیچے مرد حضرات کو تیز چلنا ہے لیکن خواتین کو تیز نہیں چلنا ہے جب صفا سے آپ مروہ جائیں گے تو صفا سے مروہ جاتے ہوئے بیچ میں کوئی خاص دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے آپ ذکر و اذکار تلاوت قرآن جو بھی دنیا اور آخرت کی خیر کی دعائیں ہوں مانگ سکتے ہیں کوئی خاص دعا نہیں ہے نہ اسے آپ کو پڑھنا ہے جب مروہ پہ آپ پہنچیں گے تو صفا سے مروہ پہنچے ایک چکر ہو گیا مروہ پہاڑی پہ پہنچیں گے قبلہ رخ ہوں گے اور وہی دعا جو صفا پہاڑی پہ آپ نے تین بار پڑھی ہے وہی مروہ پہ بھی پڑھیں گے مروہ سے صفا جاتے ہوئے پھر وہ گرین لائٹ جو چھت سے لٹکی بھی ملے گی اس کے نیچے مرد حضرات کو تیز چلنا ہے عورتیں آہستہ چلیں گی مروہ پہ پہنچے دو چکر ہو گیا صفا پہ بھی وہی دعا پڑھنی ہے جو مروہ پہ پڑھی تھی اس طریقے سے صفا سے مروہ مروہ سے صفا اور ساتواں چکر آپ کا کہاں پورا ہو جائے گا مروہ پہ ساتواں چکر مروہ پہ پورا ہو جائے گا اب جب یہ ہو گیا تو اب آپ کے لیے ہے کہ آپ سر کے بال کو چھلا دیجئے افضل اور بہتر ہے تین بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رحم اللہ المحلقین کہ سر کے بال مڈانے والوں پر اللہ کی رحمت ہو یہ دعا تین بار کی اب جب چوتھی بار پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا والمقصرین کہ سر کے بال کٹانے والوں پر بھی اللہ کی رحمت ہو تو سر کے بال کا مڈانا افضل اور بہتر ہے مردوں کے لیے اور اگر نہیں تو سر کے بال کو کٹا لیں لیکن کینچی پورے سر کے بالوں پر چلنی چاہیے خواتین جو ہیں جو چوٹی باندھے رہتی ہیں اس کے اخیر سے انگلی کے ایک کور کے برابر کاٹ لیں گی ان کا قصر ہو جائے گا اب اس کے بعد روم پہ جائیے غسل کر لیجئے احرام کھول دیجئے آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا اور احرام کی تمام پابندیاں ختم ہو گئی یہ ہوا عمرے کا طریقہ سمجھ میں انشاءاللہ آ گیا ہوگا عمرہ جب کمپلیٹ ہو گیا اب اس کے بعد میں آپ کو 10 دن 20 دن جو بھی رہنا ہے اس کے بعد حج آ رہا ہے تو 10 دن 20 دن اگر آپ بغیر احرام کے رہیں گے احرام کی پابندیاں ختم ہو گئی ہیں 8 ذی الحجہ کا جب دن آئے گا 8 ذی الحجہ کا جسے یوم الترویہ کہا جاتا ہے اب یہاں سے ہم آپ کو حج کا طریقہ بتا رہے ہیں حج کا طریقہ یہاں سے آپ کو ہم بتا رہے ہیں 8 ذی الحجہ کو جو یوم الترویہ کہا جاتا ہے جہاں آپ اپنے ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں وہیں سے سورج کے طلوع ہونے کے بعد سورج نکلنے کے بعد غسل کر کے احرام پہن لیں گے احرام پہننے کے بعد بس میں سواری میں سوار ہوں گے اور آپ حج کی نیت کریں گے کیا کہیں گے اللہم لبیک حجن کیونکہ آپ حج کر رہے ہیں حج تمتع کر رہے ہیں کبھی بسا اوقات بھیڑ کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ ٹور آپریٹر یا آپ کا معلم جو ہے یہ رات میں 8 تاریخ کی رات میں 9 ہی بجے 11 بجے 12 بجے یہ بسیں آپ کو مکہ سے اور منع پہنچانے لگتی ہیں تو جانے میں کوئی حرج نہیں ہے جب سواری میں آپ سوار ہوں آپ حج کی نیت کر لیں
जब मीना आप पहुंच गए तो यौम तरबिया जो 8 ज़िलहिज्जा है उस दिन जोहर असर मगरिब ईशा और यौम अरफा की फजर इन 5 नमाजों को उनके वक्त पर कसर पढ़ना है। उनके वक्त पर जोहर को जोहर के वक्त में, असर को असर के वक्त में, मगरिब मगरिब ऐसा ऐसा, फजर फजर उनके वक्त में पढ़ना है। लेकिन रुबाई नमाजें जो हैं 4 रकात की, उनको कितना पढ़ना है, पूरा पढ़ना है कि कसर पढ़ना है? कसर पढ़ना है। क्यों पढ़ना है? इसलिए हमारे और आप और सारी कायनात के नबी और रहबर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसर पढ़ी थी। इसलिए कसर पढ़ेंगे उसके वक्त पे पढ़ेंगे। अब यह है कि 9 तारीख जिसे यौम अरफा कहा जाता है, यौम अरफा के दिन, अरफा के दिन मसनून और मुस्तहब यह है कि सूरज निकल आने के बाद में, तुलुए शम्स के बाद में हुज्जाज किराम ये मीना से वो मैदान अरफात के लिए रवाना हो, ये मसनून है। लेकिन अगर भीड़ भाड़ है जिसकी वजह से मुअल्लिम को या टूर ऑपरेटर को जो बसें दी जाती हैं या जो मेट्रो की सर्विस दी जाती है उनको पाबंद किया जाता है कि आप कितने हाजी हैं और आपकी जो बस आएगी रात में 2 बजे आएगी, या मेट्रो जो दिया जा रहा है मेट्रो का टाइम 1 से 2 बजे या 2 बजे से 4 बजे के बीच में आपके अपने हाजियों को अरफात पहुँचाना है, तो वो इंसान उसका पाबंद होता है। ऐसी सिचुएशन है, साथ में जाने में कोई हर्ज नहीं है। जब मैदान अरफात में आप पहुंच गए, मिसाल के तौर पर फजर से पहले पहुंच गए, फजर की 2 रकात सुन्नत, 2 रकात फर्ज पढ़िए, तिलावत वगैरह करके आप आराम कर लीजिए, सो जाइए कि नींद डिस्टर्ब हो गई है, यहाँ तक कि नमाज जोहर का वक्त हो जाए, जोहर की नमाज का वक्त हो जाए, जहाँ टेंट में आपको जगह मिली हुई है वहीं पर आप, अगर कोई इंसान वक्त की मुनासिबत से है इसका अहल, खुतबा दे सकता है दे दे, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं, मैदान मस्जिद नबरा में खुतबे हज हो रहा है, वहाँ पर आपके लिए टेंट में ये है कि आप अजान दें, अजान हो और इकामत कही जाए और जोहर की 2 रकात कसर पढ़ी जाए, और जोहर की 2 रकात कसर पढ़ने के बाद में दूसरी इकामत कही जाए और नमाज असर ये 2 रकात कसर पढ़ ली जाए जमा तकदीम, जोहर ही के वक्त में असर पढ़ ली जाए। क्यों पढ़ेंगे? इसलिए यहाँ भी वही है कि हमारे और आप और सारी कायनात के नबी और रहबर ने मैदान अरफात में दोनों रुबाई नमाजों को कसर पढ़ा है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वो नबी थे कि मीना मुजदलफा अरफात में 1 लाख से ज़ायद जम्मे गफीर सहाबे कराम की थी, आप ये आमाले हज कर रहे होते थे और ये सहाबे कराम को मुखातब करके कहते रहते थे खुदू अन्नी मनासिककुम, तुम लोग तरीके हज को मुझसे सीखते रहो, इसलिए कि तुम ही लोग हो कि मेरे बाद तुमको ये पैगाम गैरों तक पहुँचाना है, दूसरों तक पहुँचाना है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा करते हुए वहाँ पे ये नमाजें कसर से पढ़ ली जाएं। अब इसके बाद में कुछ खाना पीना खा पी करके आप दुआओं में, तौबा इस्तिग़फ़ार में, गिरियाओजारी में ये औकात सर्फ कीजिए यहाँ तक कि सूरज डूब जाए, और मैदान अरफात में जिस दुआ को कसरत से पढ़ना चाहिए, जिसके पढ़ने की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रग़बत दिलाई है, खैरु दुआ दुआ यौम अरफा व खैरु मा कुल्तु अना वन्नबियून मिन क़ब्लि ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। इस दुआ को कसरत से पढ़ी जाए, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ को सबसे बेहतर दुआ कहा है, और कहा इस दुआ को मैंने भी मैदान अरफात में पढ़ा है और मुझसे पहले भी अंबियाए कराम ने इस दुआ के पढ़ने का एहतमाम किया है। जैसे शबे कद्र में आप अल्लाहुम्मा इन्नका अफून तुहिब्बुल लफ़ वा फ़ाफ़ु अन्नी इस दुआ को कसरत से पढ़ते हैं, दीगर दुआएं करते हैं, ऐसे मैदान अरफात में आप तौबा इस्तिग़फ़ार गिरेओजारी करते रहें और इस दुआ को बार बार कसरत से पढ़ते रहें। ये वो मैदान अरफात है कि यहाँ पर ठहरना ये हज का एक रुकन है, हज का एक रुकन है। अगर आदमी हज के तमाम काम कर ले और मैदान अरफात में वकूफ ना हो सके, उसका हज बातिल है,
उसको आइंदा साल नए सिरे से हज करना होगा। इसीलिए हमारे वो हुज्जाज कराम जो हज के लिए जाते हैं और किसी वजह से हज से पहले अगर बीमार हो गए, आईसीयू में हो गए, तो हमारे एक शागिर जो डॉक्टर थे तायफ में, उन्होंने बताया कि मौलाना वो हाजियों की तादाद एक हो, दस हो, सौ हो, हज़ार हो, इन तमाम हाजियों को एम्बुलेंस में आईसीयू की फुल फैसिलिटी के साथ में इन तमाम हाजियों को मैदान अरफात में ले जाया जाता है, वकूफ उनको कुछ वक्त के लिए कराया जाता है, ताकि ये हाजी बड़ी तमन्नाएं और उमंगें लेकर के आया था हज के लिए जा रहे हैं, आज ये हॉस्पिटल में है, हो सकता है कल अल्लाह ताला उसे शिफा दे दे, तो ये इंसान इसकी तमन्नाओं का खून हो जाएगा और ऐसे ही वापस लौट जाएगा, उसका हज नहीं होगा। तो सऊदी हुकूमत की एक अजीम खिदमत है कि तमाम हुज्जाज कराम को वो एक नहीं, दस हों, सौ हों, हज़ार हों, फुल एम्बुलेंस में, फुल आईसीयू की और माहिर डॉक्टरों की निगरानी में उन्हें मैदान अरफात पहुंचाया जाता है। तो ये है कि वहाँ ये अमल करें और अपने वक्त को लायानी चीज़ों में, बहस मुबाहसे में, इधर उधर की चीज़ों में ज़ाय ना करें, इसलिए कि हज मैदान अरफात में ठहरना ये अल्लाह के रसूल ने हज करार दिया, हज का एक अहम रुकन है। मैदान अरफात में अल्लाह ताला जब हुज्जाज कराम की ये जम गफीर देखा देखता है कि दुनिया के चप्पे चप्पे से, दुनिया के गोशे गोशे से, अमीर हो, गरीब हो, खूबसूरत हो, बदसूरत हो, मर्द हो, औरत हो, सब के सब आए हुए हैं और सब के सब ने गुनहगार हाथों को उठाए हुए हैं, रो रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, गुनाहों की मगफरत के तलबगार हैं, आंसुए नदामत बहा रहे होते हैं। अल्लाह तबारक ताला सही मुस्लिम की रवायत, यतबाहा बिहिमुल मलाइका, ये जम्मे गफीर अल्लाह ताला देखता है, फरिश्तों की जमात को मुखातब करके अल्लाह ताला फख्र करता है, कहता है मा अरादहा उलाया, इन लोगों को क्या चाहिए। अल्लाह ताला की रहमत को जोश आ जाती है। बात सही रवायतें हैं कि अल्लाह ताला कहता है कि गवाह रहो कद गफर तो लहूँ, जाओ मैंने इन तमाम लोगों को परवाने मगफरत मैंने दे दिया, इनकी गुनाहों को मैं माफ़ कर चुका हूँ। तो मेरे दोस्तों, मेरे दीनी भाइयों, इस मैदान अरफात में गिरिया उजारी करते हुए अपने हम औकात को गुजारें, यहाँ तक कि सूरज डूब जाए। सूरज डूबने के बाद मैदान अरफात से मुजदलफा के लिए रवाना होता है। सूरज डूबने से पहले निकल जाएंगे तो आपको दम देना पड़ेगा, सूरज डूबने के बाद निकलना है, ये वाजिबात हज में से है। और अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी हुकूमत की पुलिस और फोर्स होती है, ये अरफात की बॉर्डर पे मौजूद होती है, किसी को निकलने की इजाज़त नहीं होती जब तक कि सूरज डूब ना जाए। अब अगर आपके जो जिम्मेदार हैं टूर ऑपरेटर मुअल्लिम, आपको सूरज डूबने से पहले एक घंटा पहले ही कह रहे हैं कि चलिए बस में बैठें, तो बस में बैठने में कोई कबाहत नहीं है, वहाँ भी बैठ करके जिक्र असकार दुआओं में मशगूल रहिए, इसलिए कि आपकी बस एक इंच सूरज डूबने से पहले हरकत नहीं कर सकती है। अब सूरज डूबने के बाद जब आप मुजदलफा के लिए रवाना होंगे, जो यौमुन नहर 10 ज़िलहिज्जा शुरू हो जाता है, जब आप मुजदलफा पहुंचेंगे, तो मुजदलफा आप पहुंचेंगे रात के किसी भी हिस्से में पहुंचे, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे, किसी भी वक्त पहुंचेंगे, तो आपको वहां पहुंच करके, आपको इकामत कह करके, आपको मगरिब की 3 रकात पढ़नी है और उसके बाद दूसरी इकामत कह करके ईशा की 2 रकात नमाज पढ़नी है। ये क्या है? जमा ताखीर। ये क्या है? जमा ताखीर, यानी ईशा के साथ में मगरिब मुअख्खर करके पढ़ा जा रहा है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही अमल किया है कि वहाँ दोनों नमाजों को एक साथ जमा ताखीर और कसर करके पढ़नी है, वहाँ बहस मुबाहसे की ज़रूरत नहीं है। कोई इंसान है पूरी पढ़ रहा है, आप उसको हकमत से सलीके से बता दीजिए कि सुन्नत रसूल ये है, अब वो नहीं पढ़ना चाह रहा है, आपकी दुनिया लकुम दीनुकुम वलिया दीन, भाई ठीक है ना मानो तो पढ़ो, लेकिन मैं तो सुन्नत के मुताबिक ही अमल करूँगा। अब ये नमाजें पढ़ने के बाद में अब मुज़दलिफा की रात में कुछ खा पी करके आप आराम कीजिए, आराम करना है आपको, इसलिए कि 10 तारीख यौमुन नहर जो कुर्बानी का दिन है, उस दिन आपको हज के बहुत सारे अमाल करने हैं जो मशक्कत तलब हैं, इसलिए
मुज़दलिफ़ा के उस मैदान में खुले आसमान के नीचे और सड़क पर फुटपाथ पर अमीर गदा सबको हर रात गुजारना है। कितने हमारे भाई होते हैं जो लग्जरी जिंदगी गुजारने, अरे मौलाना यहीं सोएंगे। जी जनाब, उस रब ने आपको एहराम जब पहनवाया था बम्बई एयरपोर्ट पे, तो आपने अपने ब्रांडेड कपड़ों को उतार दिया था। अल्लाह ताला ने वही नाक तुम्हारी नीची कर दी थी कि मेरा हुक्म है, मेरे हुक्म पे चलना होगा, तुमको अपनी मर्जी से नहीं चलना है। तो जब नाक अल्लाह ताला ने वहाँ तुम्हारी नीची कर दी थी, वो नाक अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह की रजाजुई के लिए नीची ही रहेगी, तब तुम्हारा हज मबरूर होगा, जिस हज का बदला जन्नत है। लेकिन लग्जरी जिंदगी, हम और हम, ये हम हमारा सब खत्म है। वहाँ मुसावात है, एक ही सब में खड़े हो गए महमूद अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा रहा। उस फुटपाथ पे सब पड़े हैं, अरबपति भी है, कंपनियों फैक्ट्रियों का मालिक भी है, और एक मामूली इंसान है, चटाई बिछा करके उसी फुटपाथ पे, उसी सीमेंटेड रोड पे, और कहीं कंकरीली जमीन है वहाँ पे भी कच्ची, और पड़े हैं, और बड़ी मस्त की नींद आती है। इसलिए इंसान थका हुआ होता है तो वहाँ रात गुजारना ही इबादत है। माजूर जो इंसान है, जो मरीज है, वो आधी रात गुजरने के बाद मुज़दलिफ़ा से वो मिना अपने खेमे में जा सकते हैं, लेकिन जो माजूर नहीं है, बीमार नहीं है, उनको सुबह तक रात गुजारनी है। फजर की नमाज का वक्त हो, अजान हो, और उसके बाद दो रकात सुन्नत मुअक्कदा पढ़िए, फिर उसके बाद में दो रकात फजर की आप पढ़िए, और फजर की नमाज पढ़ने के बाद मर्द व ख़वातीन सब जिक्र व अस्कार में मशगूल हैं, यहाँ तक कि रोशनी पूरे तौर से फैल जाए। उसके बाद मुज़दलिफ़ा से, अब ये 10 तारीख यौमुन्नहर हो गया 10 ज़िलहिज्जा, मुज़दलिफ़ा से मिना अपने खेमे के लिए आप रवाना हो। खेमे में आप जाएंगे, कंकरी जो चुनने का मसला है, ये कंकरी आप कहीं से भी चुन सकते हैं। कंकरी आप मिना से भी ले सकते हैं, अरफात से भी ले सकते हैं, मुज़दलिफ़ा से भी ले सकते हैं, मक्का से भी ले सकते हैं, लेकिन चूंकि हुकूमत की तरफ से मुज़दलिफ़ा के मैदान में कंकरी गिराई हुई होती है, डाली हुई रहती है, तो वहाँ आसानी होती है, तो वहाँ से भी आप 3 दिन के लिए, यानी यौम नहर के लिए, उसके बाद 11-12 के लिए, या अगर 13 को रुकना चाहता है तो 4 दिन के लिए कंकरियाँ आप वहाँ से ले लें, और यह है कि उसके बाद आप उस वक्त पे कंकरियाँ मारेंगे। मुज़दलिफ़ा से आप चले, अपने खेमे में गए, टेंट में गए, वहाँ अपने अपने सामान को रखा। 10 तारीख को जो यौम नहर, जो कुर्बानी का दिन है, उस दिन आपको सिर्फ जमरे अकबा को, यानी उस जमरा को, उस शैतान को जो मक्का से करीब है, सिर्फ उस शैतान को 7 कंकरियाँ मारनी हैं। जमरे सुगरा और जमरे उस्तानी, जब मिना अपने टेंट से आप निकलेंगे, सूरज के तुलू होने के बाद वक्त शुरू होता है 10 तारीख को कुर्बानी के दिन कंकरी मारने का। जब मिना अपने टेंट से जाएंगे, जब जमरात पे आप पहुँचेंगे, तो पहले आपको जमरे सुगरा, जिसे आप अपनी ज़बान में छोटा शैतान कहते हैं, वो पिल्लर आएगा, उसको आप छोड़ देंगे। थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो जमरे उस्ता, जिसे दरमियानी शैतान कहते हैं, उसको भी आप छोड़ देंगे दोनों को। फिर तीसरे के पास जाएंगे, जिसे जमरे अकबा कहा जाता है, और वो मक्का से करीब होता है। उस जमरे को 7 कंकरियाँ मारनी हैं, और 7 कंकरियाँ, हर कंकरी मारते हुए अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जो पिल्लर बना हुआ है लंबाई में, कोई ज़रूरी है कि आपका वो पत्थर उस पिल्लर से टकराए, वहाँ जो हौज बना हुआ है उसके अंदर चला जाए, टकराना कोई ज़रूरी नहीं है। तो यह है कि 7 कंकरियाँ आपने मार ली। अब इसके बाद में तरतीबवार जो बेहतर है कि कंकरी हो गई, आप यह है कि हज तमत्तो कर रहे हैं, उसके बाद में आपकी कुर्बानी हो जाए, कुर्बानी के बाद अपने टेंट में जाएं, अपने सर के बाल को छिला लें या सर के बाल को कटवा लें और एहराम खोल दें। एहराम खुल गया, एहराम की तमाम पाबंदियां ख़त्म हो गई, लेकिन अभी मियां बीवी अपने ताल्लुकात कायम नहीं कर सकते हैं। अब इसके बाद में क्या है कि आप जाइए मक्का हरम में और तवाफ़ इफादा कर लीजिए। चूँकि आप मुतमत्ते हैं, तमत्तो कर रहे हैं, तो आप जाएंगे, आप खाने काबा का
सात तवाफ करेंगे अपने नॉर्मल ड्रेस में और उसके बाद सफा मरवा की सही करेंगे, ये तवाफ़ इफादा और सही हो गया। जब ये चीज़ हो गई तो आप पूरे तौर से हलाल हो गए, हत्ता कि आपकी बीवी भी आपके लिए जायज़ होगी, उससे भी मुजामत और हमबिस्तरी हो सकती है। अब यह है कि जब ये काम आपका हो गया, अब इसके बाद में अगर आप दो ही दिन मिना में रहना चाहते हैं, 12 ज़िलहिज्जा को आप कंकरी मार करके मिना छोड़ना चाहते हैं, मक्का अपने होटल में जाना चाहते हैं, फमन ताज्जल फी यौमैन फला इस्म अलैह, जो दो ही दिन में जल्दी करके जाना चाहे तो कोई गुनाह नहीं है, और जो दो दिन नहीं तीन दिन रुक करके जाए तो ये तकवा की बात है, अफजल है, बेहतर है। तो अगर दो दिन आप रह के जाना चाहते हैं तो 11 और 12 ज़िलहिज्जा की रात आपको मिना अपने टेंट में गुजारनी है, मिना अपने टेंट में गुजारनी है। और अगर 13 को कंकरी मार के जाना चाहते हैं तो 11, 12, 13 ये तीन रातें अय्यामे तशरीक की हुज्जाजे किराम को मिना अपने टेंट में गुजारनी है, मिना अपने टेंट में गुजारनी है। ये वाजिबात हज में से हैं। अगर तवाफ़ इफादा 10 तारीख को करने के लिए गए और गए अपना अपने होटल में सोए, वहीं बिरयानी बनी हो खाए पिए और फजर से पहले झूमते झामते भी आप पहुंच गए हो अपने मेरा टेंट में, तो ये दम देना पड़ेगा। इसलिए कि आराम तो बहुत कर लिए हो लेकिन जब पहुंच रहे हो तो फजर की अजान से आधा घंटे पहले हो रहे हो, ये रात गुजारना नहीं, ये खेल है। और हज ये खेल नहीं है, उसको शरीयत के हिसाब से आपको चलना है, तो इसकी रियायत हो। इसी तरीके से 11 और 12 तारीख को एक काम हज का जो और बचा है वो ये है कि तीनों जमरात को ये कंकरी मारना। तो 11-12 को जो 12 को जाना चाहें या जो 13 को जाना चाहें वो 13 को भी यानी तीनों जमरात को कंकरियां मारेंगे, और कंकरी मारने का वक्त जवाल शम्स, सूरज के जवाल के बाद शुरू होता है। मिना अपने टेंट से आप निकलेंगे, आप जब जमरात की तरफ जाएंगे तो पहला जमरा जिसे जमरे सुगरा कहा जाता है, छोटा शैतान जिसे अपनी जुबान में कहते हैं, उसको आप 7 कंकरियां मारेंगे, 7 बार मारेंगे, हर कंकरी मारते हुए अल्लाह अकबर कहेंगे, फिर किबला रुख होकर के आप दुआ करेंगे। और उसके बाद थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो जमरे उस्ता होगा, बीच वाला दरमियानी जमरा, उसको भी 7 कंकरियां मारेंगे, खाने काबा आपके बाएं साइड में रहेगा, उसको 7 कंकरियां मारने के बाद किबला रुख होकर के थोड़ा हट करके आप वहां भी दुआ करेंगे। तीसरे जमरे को जब आप कंकरी मारेंगे तो वहां आपको दुआ नहीं करनी है। ये अमल आपको 11 ज़िलहिज्जा को भी तीनों जमरात को इसी तरतीब से कंकरी मारनी है, और 12 ज़िलहिज्जा को भी तीनों जमरात को इसी तरतीब के साथ कंकरी मारनी है। अब 12 ज़िलहिज्जा को आप मिना छोड़ करके आप होटल जाना चाहते हैं जा सकते हैं, लेकिन यह है कि सूरज डूबने से पहले आप यह है कि मिना से आप निकल जाएं। कभी कभार ऐसा होता है कि इंसान अपने खेमे से अपने टेंट से सामान अपना बैग वगैरह लेके निकल चुका है, बस में बैठ चुका है, बस चल रही है, ट्रैफिक है, और ट्रैफिक की वजह से मिना ही में सूरज डूब गया, उसको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि वो कूच के इरादे से सूरज डूबने के आधा एक घंटा पहले ही निकल गया। अब अगर ट्रैफिक है कोई मसला नहीं है, वो जा सकता है, लेकिन सूरज डूब गया उसके बाद आप कूच करने की नियत कर रहे हैं निकलने बैग लेकर के, तो नहीं, अब आपको 13 ज़िलहिज्जा को कंकरी मार के जाना है। वो लोग जो 13 ज़िलहिज्जा को कंकरी मार के जाना चाहते हैं उन्हें 13 ज़िलहिज्जा की रात भी मिना अपने टेंट में गुजारना है, और 13 ज़िलहिज्जा को सूरज के जवाल के बाद तीनों जमरात को तरतीब से कंकरियां मारने के बाद फिर वो अपने होटल मिना में मिना से मक्का अपने होटल में जा सकते हैं। तो ये हज का तरीका था जो आपका सामने बड़े ही इख्तसार के साथ और बहुत ही उजलत में आपके सामने पेश किया गया। उम्मीद है कि बातें समझ में आ गई होंगी। आखिरी चीज़ जो बची वो तवाफ़ विदा है, और तवाफ़ विदा ये वाजिबात हज, हज के वाजिब में से एक वाजिब है, और ये जिस दिन आपको
मक्का से मदीना जाना होगा या मक्का से अपने वतन आना होगा, जब आप हरम छोड़ रहे होंगे उस दिन आपका आखिरी काम यह है कि आप तवाफ़ विदा कर लें। बाज़ भाई हमारे तवाफ़ विदा करते हुए उसके साथ सफ़ा मरवा की सही भी करते हैं, ये गलत है। वहाँ पर आपको सिर्फ़ खाने काबा का 7 चक्कर लगाना है, वही तवाफ़ हो गया, वही तवाफ़ विदा हो गया। हाँ, अगर कोई ख़ातून है कि जिनको उस वक्त यमसी का पीरियड शुरू हो गया, तो अब जाहिर सी बात है वो खातून नापाक हो गई हैं, नापाकी की हालत में खाने काबा का तवाफ़ नहीं किया जा सकता है, उनके लिए माफ़ है, वो बगैर तवाफ़ विदा किए हुए अपने वतन जा सकती हैं, उन पर कोई दम नहीं है। इसलिए कि औरतों को ये तख़फ़ीफ़ और ऐसी औरतों को ये इजाज़त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। तो ये हज और हज का तरीका आपके सामने बयान किया गया। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला तमाम आज़मीन हज को जो सफ़र हज पर रवाना हो रहे हैं, ये कोशिशें उनके लिए जो की जा रही हैं, जगह जगह तरबियती कैंप लगाए जा रहे हैं, मकसद ये है कि हमारे वो भाई हमारी वो बहनें सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी करते हुए हज कर सकें और उनका हज हज मबरूर हो सके। अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिहि वसल्लम।